सो फ्रेंड्स, नाउ इन दिस पार्ट वी कंटिन्यू द कूलम्ब फोर्स एंड इन रिगार्डिंग डिस्कशन. सो इन द प्रीवियस पार्ट वी हैव सीन द वेक्टर फॉर्म ऑफ कूलम्ब्स लॉ. सच हियर द कूलम्ब्स लॉ इन वेरी वेक्टर फॉर्म एंड दैट वी अंडरस्टूड फ्यू थिंग्स हाउ टू डिनोट सच अ फोर्स. लाइक से अगेन हियर इज द चार्ज से फॉर, सो क्यू फॉर, ओके, एंड हियर इज द चार्ज से Q7, ओके. दिस इज द रैंडम नेम फॉर टू चार्ज एंड वी वॉन्ट टू डिनोट द फोर्स फॉर चार्ज Q4 एंड फोर्स ड्यू टू चार्ज Q7. चार्ज the force on charge Q4 due to charge Q7, so can be written as the force on which charge, so you will say charge 4, by which charge, by charge 7, so it is charge, so it is force F4 7, and in the equation it must be Q4, Q7 and 4 7 everywhere, like for the distance r, so that is 4 7, okay, squared, and the unit vector it is also 4 7 caret. So this is the force on charge Q4 by charge Q7. If they are by positive, then the force is repulsive. So in such manner we can discuss the force. But in your books it is not easy to understand by just seeing and reading these things, because if you see here, see here, it is very complicated in manner. So it is very easy this way to remember. Another thing I would like to tell you, that in our book the vector will always be dark. You know, it is another way to represent the vector, like R27 here is the vector, so it is dark. But we are very accustomed to write R21, whatever it is, in vector arrow. If we will place arrow, then we will understand it is vector, but in book it is dark, and it is not easy to write dark every time. So we will get habituated with this style. Every time when we want to represent vector, put this sign, okay, not dark. So that is another thing. And the very next thing here is the example, okay, this example we will discuss later, but here suppose this is the example, okay, before the example we should finish this topic, the force between multiple charges. This is called the superposition theorem. This is called the superposition theorem. The force between more than two charges, the superposition principle. Okay, so what is the superposition principle? And this will help you to solve many MCQs. Because in practical life, you won't have two charges, three charges, but you have a system of many charges. Like say, here is the charge Q1. Okay. Here is the charge Q2, here is the charge Q3, here is the charge Q4, and other charge up to charge Qn, okay. So this is the system of charges, and they are placed in the free space or somewhere Cartesian system. Suppose these are all positive charges, and in that case every charge will impart force on every other charge. Say we want to find the force on charge Q1, then Q1 will be affected by every charge. That's why there are multiple forces because of multiple charges. So in that case the Q1 will impart repulsive force on Q1, Q2 will impart force on Q1, Q3 will impart force on Q1, and also up to Qn will impart force Q1. So
एवरी फोर्स विल बी कैलकुलेटेड एंड इन दैट केस एवरी फोर्सियर द फोर्स बिकॉज ऑफ क्यू फोर द फोर्स बिकॉज ऑफ क्यू एंड द फोर्स बिकॉज ऑफ क्यू थ्री क्यू टू दिस फोर्स एंड सिंस द फोर्स इज वैक्टर फॉर्म वैक्टर क्वान्टिटी सो द फाइनल फोर्स कैन बी कैलकुलेटेड लाइक द फोर्स ऑन एफ वन द फर्स्ट चार्ज इट इज़ बिकॉज ऑफ एवरी चार्ज लाइक द फोर्स बिकॉज ऑफ टू सो वी कैन राइट लाइक सपोज वी वॉन्ट टू से द फोर्स ड्यू टू क्यू टू टू क्यू वन सो द फोर्स ऑन वन बाय टू सो इट इज़ एफ वन टू ओके सिमिलरली प्लस द फोर्स ऑन क्यू वन बाय क्यू थ्री सो इट इज़ राइट द फोर्स ऑन क्यू वन बाय क्यू थ्री और उसी तरह क्यू वन पर क्यू फोर के कारण जो फोर्स लगता है वो एफ वन फोर ओके सो दिस कैन बी गोज अप टू द फोर्स एफ एन सो दिस इज सिंपली कॉल्ड द सुपर पोजिशन प्रिंसिपल सो इन सुपर पोजिशन प्रिंसिपल इफ देर आर मल्टीपल चार्जेस एंड मल्टीपल फोर्सेस देन द फाइनल और द रिजल्टेंट फोर्स कैन बी सम द वेक्टर सम ऑफ एवरी फोर्स नाउ द इक्वेशन कैन बी एक्सपांडेड यूजिंग द प्रीवियस डिस्कशन लाइक एफ वन टू हाउ टू राइट एफ वन टू सो इट कैन बी राइट एज के क्यू वन क्यू टू बाय आर वन टू स्क्वेर आर वन टू कैरेट ओके प्लस फॉर द फोर्स एफ वन थ्री वी कैन सिमिलरली राइट के क्यू वन क्यू थ्री बाय आर वन थ्री स्क्वेर आर वन टू कैरेट एंड दिस थिंग्स गोज ऑन सो दिस इज वेरी सिंपल अंडरस्टैंडिंग ऑफ सुपर पोजिशन प्रिंसिपल इट सेज व्हेन मोर देन वन कुलम्बियन फोर्स आर एक्टिंग ऑन अ चार्ज मोर देन वन कुलम्बियन फोर्स आर एक्टिंग ऑन अ चार्ज द रिजल्टेंट कॉम्बिनेशन कुलम्बियन फोर्स कैन फोर्स एक्टिंग ऑन इट इज इक्वल टू द वेक्टर सम ऑफ इंडिविजुअल फोर्स सो इट इज सिंपल दैट supposedly we want to find a force on charge q2 then the force f2 is equal to f21 f23 f24 just like we have written f1 f12 13 14 these equations are not to remember neither in any of our book this is to understand this is for practical understanding that the resultant force can be will be the addition of every individual force using this idea suppose we are given charges suppose we have a square here okay and in any MCQ says four charges are placed on the very vertex or each corner say each corner and these are the charge q q q and q so four positive charges of same magnitude are placed on each corner or each vertex of the square and suppose the fifth charge is placed in the center say charge q or q dash suppose it is q and the MCQ is what will be the resultant force on charge q5 the center what will be the resultant force on charge q5 or the say charge on the center so we can simply understand this thing that here are four charges placed on each corner they will impart force on the center charge suppose the force because of the first charge will be in this direction it is a repulsive force so it is in this direction okay what will be the value of this force so the value of this force say the charge on q5 it is not compulsory to write down this one because we are going to solve MCQ it is just for understanding so charge on force on fifth charge by first charge can be written like this
एंड द मैग्नीट्यूड इज के क्यू वन क्यू फाइव ओके इट इज आर 5 1 स्क्वेयर. ओके वी आर नॉट गोइंग टू वी आर नॉट गोइंग टू यूज वेक्टर कैलकुलेशंस, सो जस्ट दिस इज सिंपल स्केलर फॉर्म. नाउ द चार्ज द सेकंड चार्ज विल ऑल्सो इम्पार्ट फोर्स ऑन फिफ्थ चार्ज इन दिस डिरेक्शन. ओके दिस कैन बी राइट सिमिलरली एफ 5 2 के क्यू वन से उसकी जगह रिप्लेस करके क्यू टू 5 2 स्क्वेयर. सिमिलरली द चार्ज क्यू थ्री विल ऑल्सो इम्पार्ट फोर्स रिपल्सिव फोर्स इन दिस डिरेक्शन. ओके दिस इज ऑल्सो डिस्कस लाइक द प्रीवियस वन एंड सिमिलरली द फोर्थ चार्ज विल इम्पार्ट फोर्स इन दिस डिरेक्शन. ओके दिस फोर फोर्सेज आर इन इक्वल मैग्नीट्यूड. सो इफ दिस इज द एफ फोर्स एफ देन एवरी फोर्स इज ऑफ द सेम मैग्नीट्यूड. यू नो वाई वाई दे आर हैविंग सेम मैग्नीट्यूड? बिकॉज द डिस्टेंस बिटवीन द कॉर्नर टू सेंटर इज इक्वल फॉर एवरी चार्ज. एंड अनदर थिंग दे हैव सेम अमाउंट से क्यू एंड क्यू हियर, सो द फोर्स विल बी सिमिलर फॉर ईच चार्ज. एंड दैट्स वाई दिस फिगर कैन बी ड्रोन लाइक दिस, द फोर्स ऑन इन दिस डिरेक्शन एंड हियर इज द ऑपोजिट फोर्स ऑन दिस डिरेक्शन. यू सी दैट? ओके दीज आर बोथ फोर्सेज ऑफ इक्वल मैग्नीट्यूड एंड ऑपोजिट डिरेक्शन एंड दे विल इलिमिनेट ईच अदर बिकॉज इट इज द वैक्टर क्वान्टिटी. अगर यहाँ पर कोई चार्ज है और इस तरफ आप पुल करेंगे और इस तरफ भी इक्वल मैग्नीट्यूड से पुल करेंगे तो चार्ज वो मूव नहीं होगा क्योंकि फोर्स जीरो हो जाएगा. सिमिलरली यहाँ पर दोनों फोर्स ऑपोजिट एंड इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, तो ऐसे इस तरफ भी दो फोर्स इक्वल मैग्नीट्यूड ऑपोजिट डिरेक्शन में, वो भी एक दूसरे को इलिमिनेट करेंगे. हैंस द टोटल फोर्स ऑन द सेंटर चार्ज इज जीरो, सो द टोटल फोर्स इज जीरो. ओके चलो ऐसी बात हम ट्रायंगल के लिए सोचते हैं. चलो ये तो हमारी बुक में ये एग्जाम्पल 1.6 है. कंसिडर थ्री चार्जेस क्यू वन क्यू टू क्यू थ्री ईच इक्वल टू क्यू, सो मैग्नीट्यूड सेम है. एट द वर्टाइसिस ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल ऑफ साइड एल, तो ये जो ट्रायंगल है उसके वर्टाइस पे एवरी वर्टेक्स पे क्यू अमाउंट का चार्ज रखा है, तीन चार्ज है साइड एल है. वॉट इज द फोर्स ऑन चार्ज कैपिटल क्यू विद द सेम साइन एज चार्ज, सो मीनिंग की पॉजिटिव है ये भी. प्लेस एट द सेंट्रोइड ऑफ द ट्राइंगल, अगर इस सेंट्रोइड पे हमने कोई क्यू चार्ज रखा है तो उस पर फोर्स कितना होगा? ओके सो यहाँ पर भी जीरो होगा. चलो ये बात इजीली हम प्रूव करते हैं. सपोज वी हैव इक्विलिटरल ट्राइंगल हियर, इट इज इक्विलेटरल सो एवरी साइड इज सेम एंड चार्ज क्यू इज प्लेस्ड ऑन एवरी कॉर्नर और वर्टेक्स एंड एट द सेंट्रोइड चार्ज क्यू ऑफ सेम साइन इज प्लेस्ड, सो एवरी फोर चार्जेस इज पॉजिटिव. नाउ वी वॉन्ट टू फोर्स ऑन दिस सेंट्रोइड चार्ज, सो दिस सम कैन बी सॉल्व यूजिंग मैनी टेक्निक्स, बट द इजिएस्ट टेक्निक्स आई वुड लाइक टू टेल. सपोज दिस इज द चार्ज फर्स्ट, सो से इट इज क्यू वन. दिस इज द चार्ज सेकंड, सो से इट इज क्यू टू. एंड दिस इज द चार्ज क्यू थ्री. ओके टू डेमोन्स्ट्रेट. एंड दिस इज द चार्ज क्यू फोर, सपोज इट इज क्यू फोर. नाउ द फोर्स, नाउ द फोर्स बाय दिस चार्ज ऑन दिस चार्ज, सो दिस चार्ज क्यू वन विल रिपल्स दिस चार्ज क्यू पर से क्यू फोर इन दिस डिरेक्शन. ओके सो दिस विल बी द डिरेक्शन ऑफ द फोर्स. ओके एंड वॉट विल बी द नेम ऑफ दिस फोर्स ऑन दिस चार्ज क्यू कैन बी रिटन एज, दिस इज द फोर्स ऑन चार्ज फिफ्थ, सॉरी फोर्थ, बाय विच चार्ज द फर्स्ट. सो एफ फोर
f for one, and it is say the distance is r. Here is the distance is r, so k q4 q1 by suppose the distance is r, so it is r square. Okay, here we can further write this q1 has a magnitude q, so q1 है उसकी जगह पर हम just q भी लिख सकते हैं, और ये जो q4 है वो capital Q है, तो suppose ये जो q4 है वहाँ पर हम capital Q लिख सकते हैं, magnitude लिख सकते हैं, तो equation ऐसे बन जाएगा. Okay, so ये वाला जो force है वो for F1 है. चलो हम उसको भी simple बना देते हैं, उसको बोलते हैं हम F. Okay, similarly ये जो Q2 चार्ज है वो भी फोर्स लगाएगा Q पर इस डिरेक्शन में. ओके चलो, तो ये जो फोर्स है उसका अगर हम नाम लिखने जाएंगे तो वो बनेगा F फोर्थ चार्ज, टू चार्ज के D2 फोर्स लगता है, के यहाँ पर जो मैग्नीट्यूड है वो भी Q है, यहाँ पर जो मैग्नीट्यूड है वो स्मॉल Q है, और यहाँ पर भी डिस्टेंस आर ही रहेगा बिकॉज ये इक्विलेटर ट्रायंगल है और ये सेंट्रोइड है, यहाँ पर डिस्टेंस हमने अज्यूम किया है आर, तो ये भी डिस्टेंस आर रहेगा, सो से आर स्क्वायर. सो ये भी फोर्स इसके जैसा ही है, तो हम इसका भी नाम रख देते एफ. तो ये पहले वाला फोर्स जो था वो एफ है, ये वाला फोर्स भी एफ है. और सिमिलरली मैं लिखूंगा नहीं फिर भी आप समझ जाएंगे कि Q3 चार्ज जो है Q पर जो फोर्स लगाएगा वो इस डिरेक्शन में होगा, और ये जो फोर्स है वो भी सिमिलरली इसके जैसा ही होगा. तो ये जो Q4 पर 3 के द्वारा जो फोर्स लगता है वो भी सिमिलरली ऐसा ही होगा, K Q Q बिकॉज मैग्नीट्यूड सेम है, डिस्टेंस सेम है, सो वो भी F रहेगा. तो तीनों जो फोर्स है वो सेम मैग्नीट्यूड के रहेंगे, उसकी वैल्यू सेम है. अब ये जो फोर्स है उसमें रिजल्टेंट फोर्स इस सेंट्रोइड वाले चार्ज पर कितना रहेगा, अगर ये सॉल्व करना है तो हम इजीली मैं आपको याद दिलाता हूँ, इलेवेंथ में हम जो वेक्टर एडिशन करते थे उसमें एक एडिशन था द मेथड ऑफ ट्रायंगल, अगर आपको याद हो तो. वहाँ पर हम जो हेड और टेल होती है वेक्टर्स की, हेड और टेल, उसको हम ज्वाइन करते थे एंगल वाइज. चलो मैं ये चीज़ जो है यहाँ पर आपको सिखा देता हूँ. यहाँ पर हमारे तीन फोर्स है, और ये जो तीनों फोर्स है उसके बीच में एंगल कितना रहता है ज़रा सोच लो आप. चलो ये दोनों जो फोर्स है उसके बीच में एंगल है 120 डिग्री, इस तरह ये दोनों जो फोर्स है उसके बीच में भी एंगल है 120, और ये दोनों जो फोर्स है उसके बीच में भी एंगल है 120, तो टोटल 360 डिग्री हो गए. चलो समझो कि हम पहले वाला फोर्स लेते हैं, तो यहाँ पर स्पेस में आप पहले वाला फोर्स है वो ड्रॉ करोगे इस तरह. चलो ये पहले वाला फोर्स है F41. ओके, यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं, और ये जो है वो उसकी डिरेक्शन है. चलो ये जो पहले वाला फोर्स है उसके साथ ये जो दूसरे वाला फोर्स है उसका एंगल कितना है 120, तो अगर ये दूसरा वाला जो फोर्स है हमें वेक्टर एडिशन में रखना है, तो जो दूसरा वाला फोर्स है हम इस तरह लेंगे दूसरा वाला फोर्स. ओके, दूसरा वाला जो फोर्स है समझो उसके बीच में एंगल कितना है 120, तो यहाँ पर जो डिरेक्शन ये बनती है वो डिरेक्शन से 120 डिग्री हम दूसरा वाला फोर्स ड्रॉ करेंगे. चलो तो दूसरा वाला फोर्स जो है वो यहाँ पर ड्रॉ करेंगे 120 डिग्री पर यहाँ पर. चलो तो दूसरा वाला फोर्स बना, यहाँ पर ये जो एंगल है वो कितना रहा था, तो ये एंगल जो है वो 120 डिग्री, ये जो एंगल है वो कितना रहा 120 डिग्री, 120 डिग्री. ओके चलो, ये दूसरा वाला फोर्स और तीसरा फोर्स दोनों के बीच में कितना एंगल है 120 डिग्री, तो अगेन ये जो दूसरा वाला फोर्स है उसकी डिरेक्शन से तीसरा फोर्स 120 डिग्री पर ड्रॉ करेंगे. चलो तीसरा वाला फोर्स 120 डिग्री पर ड्रॉ करेंगे तो वो ऐसे बन जाएगा. तो समझो आप यहाँ पर जो तीनों फोर्स हमने ड्रॉ करे, पहले वाला फोर्स, ये दूसरा वाला फोर्स और ये तीसरा वाला फोर्स, अगर हम ड्रॉ करते हैं तो फाइनल जो टेल थी, फर्स्ट वेक्टर की टेल थी
वहाँ पर लास्ट वेक्टर का हेड आ जाता है, और अगर एक क्लोज फिगर बनती है तो रिजल्टेंट फोर्स जीरो रहता है, आपको ये पता होगा। अगर आप हेड टू टेल हेड टू टेल हेड टू टेल अगर वेक्टर्स को प्लेस करेंगे और क्लोज फिगर बनेगी तो रिजल्टेंट फोर्स जीरो रहता है। ओके, तो वेरी इजीली हम ये जो है वो सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पर जो कैलकुलेशंस बताए इसकी भी जरूरत नहीं रहेंगी। ओके, तो ये जो बात है हम जब वो एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे तब आपको समझाऊंगा। अब ये आपको बता दूं मैं कि किसी भी एमसीक्यू में अगर हम सॉल्व करते हैं तो आपको ये देखना है कि इक्वल अमाउंट के चार्ज एवरी कॉर्नर पर, किसी भी सिमेट्रिकल फिगर के एवरी कॉर्नर पर इक्वल अमाउंट के चार्ज अगर रहे हैं तो रिजल्टेंट फोर्स सेंटर में जीरो रहेगा। चलो समझो कि यहाँ पर एक लाइन है और लाइन के इस तरफ एक चार्ज क्यू है, इस तरफ एक चार्ज क्यू है। ओके, और सेंटर में जो चार्ज है इसे कैपिटल क्यू, तो उस पर कितना फोर्स रहेगा आपको ये सोचना है कि जीरो रहेगा। क्यों? क्योंकि पहला वाला जो चार्ज है वो इस तरफ फोर्स लगाएगा। चलो समझो कि पहले वाला चार्ज है वो फोर्स लगाएगा इसी तरह ये जो दूसरा चार्ज है वो अपोजिट डिरेक्शन में फोर्स लगाएगा क्योंकि वो सब पॉजिटिव चार्ज है। चलो ये भी इस तरफ फोर्स लगाएगा। दोनों फोर्स इक्वल अमाउंट के और अपोजिट डिरेक्शन में है तो एक दूसरे को इलिमिनेट करेंगे और टोटल फोर्स जीरो बन जाएगा। चलो नेक्स्ट फिगर हम सोचते हैं, ट्राइंगल, इक्विलेटरल ट्राइंगल। मैंने मैंने कहा कि सिमेट्रिकल फिगर होनी चाहिए, और अभी जब मैंने बताया अगले एग्जाम्पल में उस तरफ एवरी कॉर्नर पर इक्वल अमाउंट के चार्ज है और सेंटर पर अगर कोई चार्ज रखा है तो उस पर जो फोर्स होगा वो जीरो हो जाएगा। ओके, उसी तरह चलो नेक्स्ट सोचते हैं स्क्वायर। अगर जो स्क्वायर है उसके एवरी कॉर्नर पर इक्वल अमाउंट के क्यू अमाउंट के चार्ज रखे हैं एवरी कॉर्नर पर, समझो, और सेंटर में जो चार्ज है उस पर कितना फोर्स लगेगा आप बोलेंगे जीरो। चलो इसको भी हम सॉल्व किया था अभी, तो ये भी आप समझ सकते हैं। और नेक्स्ट जो फिगर है पेंटागॉन और हेक्सागॉन, तो उस दरेक फिगर में, एवरी फिगर में जो वर्टेक्स है, वर्टाइसिस पर अगर इक्वल अमाउंट के हम चार्ज रखते हैं तो सेंटर पर चार्ज जीरो रहेगा। ओके, अगर एमसीक्यू में अगर आया कि ये जो, चलो यही स्क्वायर वाली चीज़ है वो सोच लो, अगर किसी एमसीक्यू में ऐसा आया कि ये जो स्क्वायर है, एग्जाम्पल के तरफ से ये स्क्वायर है उसके थ्री वर्टाइसिस पे चार्ज रखे हैं और एक पर नहीं रखा, समझे आप बात? चलो यहाँ पर ये तीन कॉर्नर पे चार्ज रखे इक्वल अमाउंट के, एक पर नहीं रखा, तो सेंटर वाले जो चार्ज है उस पर कितना फोर्स लगेगा? चलो ये सॉल्व करते हैं। तो अगर किसी फिगर में ऐसा दिया गया है कि कोई एक कॉर्नर में चार्ज नहीं है बाकी सभी में है तो कैलकुलेशन ऐसे रहेगी। चलो ये जो चार्ज है वो सेंटर वाले चार्ज पर इस तरफ फोर्स लगाएगा, समझो कि एफ। ओके, एफ की वैल्यू कितनी रहेगी? तो बोलेंगे आप एफ इज इक्वल टू के कॉर्नर वाला चार्ज क्यू, सेंटर वाला चार्ज कैपिटल क्यू बाय द डिस्टेंस बिटवीन देम एंड द स्क्वायर। ओके, इतना फोर्स लगेगा। चलो इसी तरह ये जो चार्ज है सेकंड चार्ज वो भी इस तरफ फोर्स लगाएगा, इसकी वैल्यू भी कितनी रहेगी? आप बोलेंगे के क्यू क्यू बाय स्क्वायर, वो भी सिमिलर मैग्नीट्यूड भी सेम रहेगा। ये वाला जो चार्ज है वो इस तरफ फोर्स लगाएगा और उसकी वैल्यू भी सेम रहेगी। यहाँ पर लास्ट कॉर्नर में कोई चार्ज नहीं है तो यहाँ पर तीन जो चार्ज थे उन्होंने तीन फोर्स लगाए, एफ एफ एंड एफ। नाउ इफ यू माइंड हियर दीज आर टू फोर्स, दे आर इक्वल एंड ऑपोजिट, सो दे विल इलिमिनेट ईच अदर। ये जो फोर्स है आपको इलिमिनेट कर देंगे तो ये दोनों फोर्स यहाँ से निकल जाएंगे। बताओ अब कितना फोर्स यहाँ पर बचा? तो आप बोलेंगे एफ। तो यहाँ पर रिजल्ट आंसर कितना होगा? एफ, मतलब कि के क्यू की बार स्क्वायर। तो हमारा कंक्लूजन ये है कि अगर किसी भी फिगर में समझो कि एन कॉर्नर्स है, एन वर्टाइसिस है, उसमें n-1 वर्टाइसिस में चार्ज रखे हैं एक पर नहीं रखा है तो आपका जो फोर्स है वो एफ रहेगा। अगर एवरी वर्टाइसिस पे रखा है तो जीरो रहेगा।
चलो तो एक कंक्लूजन, हाँ हमारा यहाँ पर एमसीक्यू के लिए क्लियर है, वो इलेक्ट्रिक फील्ड में भी आएगा। तो समझो कि यहाँ पर कोई एमसीक्यू, जो ओल्ड सिलेबस की बुक थी, यहाँ पर कोई एमसीक्यू है, यहाँ पर द चार क्यू ईच इज प्लेस्ड ऑन एन माइनस वन कॉर्नर्स ऑफ पॉलीगॉन ऑफ साइड्स एन। तो यहाँ पर पॉलीगॉन जो है उसके एन साइड है, उसमें एन माइनस वन कॉर्नर्स पर चार्ज रखे हैं, मतलब कि एक पर नहीं रखा। द डिस्टेंस ऑफ द ईच कॉर्नर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द पॉलीजोन इज आर। ओके, डिस्टेंस आर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना रहेगा, चलो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का कैलकुलेशन है। सिमिलरली इलेक्ट्रिक फोर्स कितना रहेगा वो बोलेंगे, तो हम बोलेंगे एफ इज इक्वल टू के क्यू क्यू बाय आर स्क्वायर। ओके, तो ये बात बनती है एमसीक्यू के लिए, तो ये बात बनती है। चलो तो फोर्स में आपको ये समझना है बराबर। तो इस तरफ से हमने जो डिस्कशन की यहाँ पर जो वेक्टर की, और उस डिस्कशन से रिगार्डिंग मैंने आपको जो पीडीएफ भेजी है उसको आपको सॉल्व करना है, और जो पीडीएफ भेजी उसके लास्ट में आपको एमसीक्यूज दिए गए, वो एमसीक्यूज हमको बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए और वो गुज कैट उसके लिए और बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिकॉज़ अगर वो एमसीक्यू बेसिक लेवल पर हम सॉल्व कर सकते हैं तो आगे के एमसीक्यू हम सॉल्व कर सकते हैं। एवरी एमसीक्यू कम्स अप विथ न्यू आइडिया। तो आपको ये फर्स्ट एमसीक्यू सॉल्व करना है, आप ये पॉज करके लिख देंगे, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी डिस्कशन करूँगा। अगर मैं डायरेक्ट डिस्कशन करूँगा नेक्स्ट वीडियो में तो आप समझ नहीं पाएंगे, तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि जो भी स्टूडेंट ये वीडियो देख चुके हैं वो ये एमसीक्यू सॉल्व करने का ट्राई करें। फर्स्ट एमसीक्यू, देन ये फिफ्थ एमसीक्यू, ये भी आपको सॉल्व करना है। ओके ओके, ये वाला भी अच्छा एमसीक्यू है। सिक्स्थ एमसीक्यू, ये अभी तक हमने जो डिस्कशन की उसके नॉलेज से हमें सॉल्व कर सकते हैं, सो बाकी के आपको स्किप करने हैं अभी तक। चलो ये वाला सॉल्व करना है, एट्थ। चलो ये वाला भी सॉल्व करना है, नाइनटीन्थ। ओके, 21, ये वाला भी अच्छा है समझने के लिए। ओके, इतने एमसीक्यू सॉल्व करने हैं। अगर देखते हैं कि आप यहाँ पर ट्राई करते हैं, आप जो बात हमने की उसे लेकर आप समझ सकते हैं कि नहीं, उसे सॉल्व करने में हेल्प होती है कि नहीं, तो इतने एमसीक्यू सॉल्व करने हैं। तो नेक्स्ट बात जो है वो यहाँ पर फोर्स पर हम ख़त्म करेंगे, क्योंकि एमसीक्यू सॉल्व करते वक्त उसको हम टेकन अकाउंट में लेंगे। चलो तो यहाँ पर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं।